वेलकम व्यूअर्स। आज भाई आपका ड्राइव कर रहा है बारिश में और वीडियो बनाने का आइडिया है। आपको बताते हैं कि जब आप बारिश में गाड़ी चला रहे हैं और 3-4 चीज़ों का आपको ख्याल रखना है कि गाड़ी को हमेशा बारिश में स्पीड लिमिट से कम लिमिट पे चलाएं, आहिस्ता चलाएं और कोशिश करें कि गाड़ी का जो फासला है वो अगली गाड़ी से कम रखें और ड्राइव स्लो करें और वाइपर ऑन करें गाड़ी की। और विजिबिलिटी जो है वो कम होती है बारिश के मौसम में, तो इस वजह से अपनी हेडलाइट्स जो है वो कोशिश करें कि ऑन रखें ताकि आने वाले बंदे को पता चले कि सामने से कोई ट्रैफिक आ रही है या पीछे